फ्रेंड्स, सर्दियों में अगर आपको खांसी जुकाम बलगम हो जाए तो इसके लिए यह होम रेमेडी अपनाइए, आपको आराम मिलेगा। इसके लिए आपको लेने हैं 20 काली मिर्च के दाने, 10 लौंग के दाने। इन दोनों को एक तवे या पैन पर थोड़ा थोड़ा भून लें, ज़्यादा नहीं भूनना। फिर इसको एक कूट कर रख लें एक साइड पर। फिर एक झींगर का टुकड़ा लें, इसको कद्दूकस करें। कद्दूकस करने के बाद एक बाउल में इसका रस निकालें। फिर उसमें 1-1.5 चम्मच जितना शहद मिक्स करें, चुटकी एक नमक, चुटकी एक हल्दी और ये जो चीज़ें पीसी थी वो डालें। इसमें अच्छे से मिक्स करें और सुबह मॉर्निंग में लें और दिन में भी 2-3 बार ले लें। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक सब्सक्राइब करना।